बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वेदर अपडेट में हम आपको वेलकम कहते हैं। वीडियो में बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल पाकिस्तान वेदर अपडेट्स को सब्सक्राइब कर दीजिए, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान के बेशतर इलाके शदीद तरीन तपश वाली गर्मी और हब्स के ज़ेर असर हैं। बेशतर इलाकों में महसूस किए जाने वाला दर्ज हरारत 52 डिग्री सेंटीग्रेड आसपास है, लेकिन घबराने की बात नहीं है। मौसम में अचानक सी बड़ी तब्दीली होने वाली है। हफ्ता रात से कश्मीर, शुमाली पंजाब, सियालकोट, नारवाल, ज़फ़रवाला, गुजरात, गुजरांवाला, झेलम, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, मंडी, बाल्दीन, हाफिज़ाबाद से शुरू होने वाला प्री मानसून बारिशों का सिलसिला सोमवार तक पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, शुमाली बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को अपनी लपेट में लेगा। सिंध में 28 जून से प्री मानसून बारिशों का इम्कान है। ये सिलसिला मुल्क के बेशतर इलाकों में वक्फे से 30 जून तक जारी रहने का इम्कान है, जिससे मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ शदीद बारिशों का इम्कान है। पंजाब में 3, खैबर पख्तूनख्वा में 2, कश्मीर में 3, गिलगित बल्तिस्तान में 2, जबकि सिंध में भी 2 अच्छी बारिशों के इम्कान आते हैं। नोट, खलीज बंगाल में बनने वाला हवा का कम दबाव सिंध के बेशतर इलाकों को मुतासिर कर सकता है, जिससे बेशतर जुनूबी इलाकों में शदीद मौसमी हालात पैदा हो सकती हैं। अपडेट वक्त पर देते रहेंगे। मज़ीद अपने शेयर का कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।